नमस्कार, मध्य प्रदेश 24 न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोज सोलंकी। देख लेते हैं आज की प्रमुख खबर। इतना पानी देखा है, चारों तरफ पानी ही पानी। हम 1.5 से 2 फीट पानी के बीच में खड़े हुए हैं। कितनी देर से आ रही बारिश? ये 1 घंटे से ऐसा पानी है। कितनी दुकानों में पानी घुसा अभी तक? बस स्टैंड की सभी दुकानों में करीब 200 दुकानें होगी और लोगों के घरों में भी पानी है। आप देख सकते हैं, लोग मकान खाली कर रहे हैं अपना। बदनावर में लगातार हो रही तेज बारिश ने पूरे क्षेत्र में पानी ही पानी कर दिया। भारी बारिश से बलवंती नदी में बाढ़ आ गई। पानी पुलिया की रेलिंग के ऊपर से बह निकला। समीप का आनंदेश्वर महादेव मंदिर आधा जलमग्न हो गया। नदी का पानी बस स्टैंड इलाके में 100 से अधिक दुकानों में 3 फीट तक पानी भर गया। लाखों रुपए का सामान बर्बाद हो गया। बैजनाथ महादेव मंदिर तक के इलाके में घरों में भी पानी घुस गया। बहाव इतना तेज था कि इलेक्ट्रिक सामान एवं पान की दुकानों के शटर तोड़ता गुजर गया। शोकेस, दुकानों के सामने रखे सामान, ठेला गाड़ी और गुमटी भी बह गए। भारी बारिश के कारण बदनावर के पास स्थित सबसे बड़ा मनसागरा तालाब खतरे से ऊपर बह रहा है। एसडीएम समेत प्रशासनिक अधिकारी सुरक्षा प्रबंध में जुटे हुए हैं। बदनावर से मनोज कवि व तरुण रावल की रिपोर्ट। ज़्यादा आने के कारण फोटोकॉपी की मशीन आधी डूब चुकी है, काउंटर भी आधा डूब चुका है। सारी दुकानों को बहुत नुकसान हुआ है। काय की दुकान है आपकी? फोटोकॉपी। कितनी देर से आ रहा पानी? पानी लगभग 2 घंटे से आ रहा है। नहीं, इधर मशीन डूब गई। मत लगाओ, एक पन्नी दे दो। मेरा नहीं लेगा भाई। 50,000 की राशि हमें प्राप्त हुई थी। मंदिर का निर्माण करने में हमें आपका बहुत सहयोग मिला है। श्री गणेश युवा शक्ति एवं सभा विराजित गणेश के समिति के